एक पीस नहीं, एक साथ 20-20 पीसी को रेडी करना है, वो भी टाइम लिमिट में। देखो कोई भी वीडियो हो, चाहे वो शॉर्ट हो चाहे लॉन्ग, बनाने में मेहनत तो लगता है। अब इतना बिजी शेड्यूल के बाद भी हर दिन वीडियो क्रिएट करके हर रोज अपलोड करना थोड़ा मुश्किल है, तो सपोर्ट थोड़ा कर दिया करो यार। ये है मेरा यूट्यूब चैनल और ये इंस्टाग्राम, दोनों में सपोर्ट चाहिए। और अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लो यार। खैर इस 20 पीसी का सेटअप में हम यूज किया i3 का प्रोसेसर, रैम 4GB, SSD 128GB का। ये सिस्टम यूज होगा एक स्कूल में, तो फटाफट से एक सिस्टम में विंडो इंस्टॉल करके सब में क्लोन करके 20 सिस्टम को एक दिन में रेडी कर दिए और सेम डे डिलीवरी भी कर दिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही।